ये है कि मंसूबा अब जो है वो सिर्फ ऐलान की हद तक नहीं, ऐलान से अलावा बातों की हद तक नहीं, बल्कि मंसूबे में बाकायदा से मज़ीद तेज़ी आ रही है। और हालिया में इजलास में हदायत दी है कि मंसूबे की रफ्तार मज़ीद तेज़ की जाए और इसके ट्राम के लिए नहीं बल्कि ट्राम और मेट्रो के लिए 2 डिपोज बनाए जाएंगे, जिस हैं शहर फैसलाबाद में मेट्रो प्रोजेक्ट के हवाले से। तो जो है वो मेट्रो के हवाले से बहुत जो है पेशरफ्त सामने आई है और आज के इस ब्लॉग में आप लोगों को मुकम्मल नेस्पा की जानिब से जो अपडेटें आई हैं वो आप लोगों को बताने जा रहे हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा, बेल आइकन नोटिफिकेशन को प्रेस करेगा। इससे ये होता है कि हर अगली नोटिस वीडियो आप तक पहुँच जाती है। सबसे पहले नाजरीन, मेट्रो के हवाले से बड़ी पेशरफ्त सामने ये आई है और इस बारे में अब रूट्स नहीं बल्कि कुछ ऐसी तफसीलात सामने आई हैं। सबसे पहले ये खबर है नेस्पा की जानिब से। नेस्पा ने मेट्रो के तमाम 21 स्टेशन के प्लान जो है वो मुकम्मल कर लिए हैं और इस हवाले से जो है वो डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद को भेज दिए हैं और इसकी मंजूरी भी भेज दी है मास ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के ज़रिए। इसका मतलब ये है कि मंसूबा अब जो है वो सिर्फ ऐलान की हद तक नहीं, ऐलान से अलावा बातों की हद तक नहीं, बल्कि मंसूबे में बाकायदा से मज़ीद तेज़ी आ रही है। और जिसकी मिसाल आप लोग इस वक्त देख सकते हैं अपनी स्क्रीन में कि ये जंग रोड है और जंग रोड में तमाम जो चनाब चौक के अशारे हैं उनको गायब कर दिया गया है और अशारे गायब हो चुके हैं। और अब यहाँ जो है वो मेट्रो तेज़ी से चनाब चौक की तरफ गामजन होगी। पिछले व्लॉग में आप लोगों को 21 स्टेशन भी बताए थे 21 स्टेशन जो है वो उनके नेम बताए थे और वो आप लोगों को बताए। लेकिन अब जो है नेस्पा की जानिब से जो है वो मंसूबा मज़ीद बढ़ा दिया गया है और इसमें अब कुछ अहम तफसीलात सामने आई हैं, जिसमें सबसे पहले बात कर लेते हैं मेट्रो बस के बाद जो है वो 2 ट्राम्स चलेंगी। पहले जो है वो मेट्रो बस तक की हदूद तक था जो ये प्रोजेक्ट, अब इनमें मज़ीद एडिंग कर दी गई है और अब 2 ट्राम चलेंगी। और इन ट्राम का क्या मकसद होगा कि जितनी भी जो है वो हैवी लोडिंग ट्रैफिक या जो इसके अलावा अगर बात करें तो शहर फैसलाबाद में जो लोकल चिंची रिश्ता है उसका छुटकारा हासिल हो और ये भी जो ट्राम होगी ये भी फुल एयर कंडीशनर जो है वो ट्राम मुतारिफ करवाई जाएगी। और ये फैसलाबाद में बाकी शहरों से मुख्तलिफ और जदीद टेक्नोलॉजी के साथ जो है ये प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है। इसके अलावा अगर बात करें ट्राम के बाद जो है वो 2 डिपोज अलहदा से बनाए जाएंगे। जो दिनों वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा ने हालिया में इजलास में हदायत दी है कि मंसूबे की रफ्तार मज़ीद तेज़ की जाए और इसके साथ उन्होंने ये भी कहा है कि तमाम स्टेशन जदीद कुशादा और लिफ्टें दी जाए ताकि जो है वो आला माहौल जो है वो फैसलाबाद में भी दी जाए। फैसलाबाद के शहरियों की एक बहुत अरसे से दरीना ख्वाहिश थी कि फैसलाबाद में पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बेहतर बनाया जाए और इस हवाले से जो है वो हर बार गवर्नमेंट जो है वो फैसलाबाद के शहरियों को लॉलीपॉप देती थी और बातें बस कहती थी कि फैसलाबाद में ये कर देंगे। लेकिन अब जो है ये पहली गवर्नमेंट है जिन्होंने फैसलाबाद में मेट्रो के हवाले से काम का आगाज़ हो चुका है। आने वाले मज़ीद दिनों में आप लोगों को मेट्रो के हवाले से मुकम्मल तौर पर जो है अपडेटें देनी है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा, बेल आइकन नोटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस करेगा। इससे ये होता है कि हर अगली नोटिस वीडियो आप तक पहुंच जाती है। तो अब तब तक के लिए अपने मेज़बान को दें इजाज़त, फिर नेक्स्ट व्लॉग में मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।